Yo, what's up guys, कैसे आप सब लोग? वेलकम बैक टू अनदर वीडियो. टुडे वी विल प्ले Granny chapter 2 with my dear cousin. So let's start our game. So हम खेलेंगे प्रैक्टिस मोड में. मैं हूँ ही नूबड़ा, पहली बात तो ये. अच्छा shut up. So let's start our game. So हमारा डे 1 स्टार्ट हो चुका है. So हम अब आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें. अगर मेरी कज़न का आगे से मुझे कह रही है फिर और यहाँ पे स्टोर में कुछ नहीं है. तो हम इस दरवाजे को खोल के अब हमें रेंच मिल चुका है, तो हम इस रेंच का इस्तेमाल करेंगे एक डोर लॉक. क्या स्टूपिड हो तुम? रेंच ड्रॉप कर दी है इस बात में. तो हम यहाँ पे आ चुके हैं. सबसे पहले तो इस दरवाजे को खोलेंगे. ओह वाह, हमें स्टन गन मिली है. स्लेंड्रीना का बच्चा है यहाँ पे. स्लेंड्रीना का बेटा. इसको अगर हम मार देंगे तो आगे से स्लेंड्रीना. ये क्या है? जल्दी से हमें कुछ अंदर सामान पड़ा होगा, जल्दी से हम इसको लेते हैं. हाँ, प्रैक्टिस मोड है. हम इसको जल्दी से भागो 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 भागो. अभी तक रोना पीटना इसका खत्म नहीं हुआ. जाहिर बात है, इसका बच्चा फेंकेंगे हम. और अब हम अपस्टेयर्स चलते हैं. कैसा खटारा फोन है. तो हम यहाँ पे चेकिंग करते हैं. हमें सिक्योरिटी की मिल चुकी है. चिकन जो इसका काम नहीं है स्लेंड्रीना के बच्चे को देना था. और हमें गैस लाएंगे. एस्केप करते हैं. हमें काफ़ी सारा बोट का सामान है. तो हमें सारा सामान मिल चुका हुआ है. हमें बस बोट की ढूंढनी है. ठीक है. टीवी. वाह, कैसे हो गया. कैसा सॉन्ग था, घटिया तरीन. ग्रैनी अपना रेडियो जरा सही करवा लो. कंजूस मक्खी चूस. ग्रैनी की बेइज्जती हो रही है, उल्टा हमारी बेइज्जती करेगी.
यहाँ से फेंक देंगे कि फटी ना जाए। और हम लेके जाएंगे स्पार्क प्लग यहाँ पे। किधर है स्पार्क प्लग? ये रही स्पार्क प्लग, हम इसको देंगे। और एक और जगह है जहाँ पे सामान हमें मिलता है। ये वाला ड्रॉअर नहीं चाहिए तो हम इसको चेक करते हैं, एम्प्टी है ये। तो इसको भी हम पीछे करने का ट्राई करते हैं। जल्दी हो जाओ, पीछे पीछे हो जाओ। कुछ भी नहीं है। ये क्या है? हेलीकॉप्टर की, हमें नहीं हेलीकॉप्टर एस्केप करना। ये कौन से रूम में आ गए? अच्छा इस रूम में। तो नीचे जाएंगे, एक बोर्ड का सामान लेना है। Shut up. तो अब हम ऊपर से गैस सिलेंडर लेके आते हैं। इतना स्लो है, मुझे गुस्सा चढ़ता है। इससे अच्छी तो इवल नन थी। मैं इस वजह से इसको प्रैक्टिस मोड में खेल रहा हूँ कि ये बंदा स्लो है। और ग्रैनी हमेशा मुझे यही चिढ़ है। इससे अच्छी तो इवल नन गेम है, उसमें तेजी से भाग। और कंट्रोल्स भी कितने अजीब से हैं। ग्रैनी वालों प्लीज़ आप लोग कंट्रोल्स को चेंज करवा दीजिए, ठीक है? थैंक यू। तो हम इसको भर देते हैं। आए हाय चुप करो। मॉन्स्टर को खिला देंगे। हो उधर से निकला है। ये देखो, अगर मैं यहाँ से इस गैस लाइन को ये तो ट्रिक है। जल्दी से हाँ हाँ तो हम अब चलते हैं। ओह नो, हमें एक पैडलॉक की चाहिए और वो चाहिए, क्या कहते हैं, बोर्ड के बोर्ड की चाहिए हमें। मैं कितना स्टूपिड हूँ इनसे। हाँ कितना स्टूपिड हूँ मैं। यहाँ पे कोई लेटर था वैसे। See you soon। ये ग्रैनी ने लिखा होगा। ग्रैनी तो कितनी गंदी राइटिंग। तो अब हम इस पैडलॉक को खोलते हैं। कौन सा मोड है इसमें? इसके अंदर एक्सट्रीम है, हार्ड है। तो ये वाला दरवाज़ा ओपन हो चुका है। ग्रैनी ग्रैंडपा ना 1 साल के हो जाते हैं। तुम ही खेलना फिर एक्सट्रीम मोड रिकॉर्ड करूँगा तुम्हारे जम्स को। तो अब हम अपस्टेयर्स चलते हैं। कुछ है ही नहीं, बस पैड बोर्ड की मिलते हैं हमें, तो सारा काम डन हो जाए। प्लीज़ बता दो
जा मनु मैं डब्बे खोलने गए रोबो रोबो ये तो हैंड व्हील मिल गया इन ड्रॉर्स में पैडलॉक की सॉरी बोर्ड की मिल जाए बोर्ड नथिंग और हम यहाँ से सीढ़ियों पर चलेंगे तो हम ऊपर आ चुके हैं और something is blocking this door crowbar तो अब हम यहाँ से चलते हैं रिकॉर्डिंग हो भी रही है डक्ट टेप यहाँ पे डोर एस्केप क्यों मैं डोर एस्केप नहीं करना इस क्रोबो को लेके जाते हैं व्हाट इज दिस सेफ्टी हमें सेफ्टी मिल गई है क्या पता पैडलॉक की उधर ही मिल जाए पैडलॉक की बोर्ड की सॉरी प्लीज गॉड गिव मी बोर्ड की कटिंग पिलर्स मिल गए हैं स्टूपिड हाँ कटिंग पिलर्स एक जगह काम आती है जहाँ पे हमने स्लेंड्रीना के चिल्ड्रन को कत्ल किया था वहाँ पे हम चलते और ये एमओ गन चाहिए आँख में नहीं वो एमओ है एमओ उसके मुंह पे नीचे बेचारी स्लेंड्रीना रोड हो गई निकल गई कटिंग पिलर्स यहीं पे हैं हम ऊपर चलते हैं और जल्दी से वो एक जगह है जहाँ पे शूट करना है हमें तो हम ऊपर अपस्टेयर्स आ चुके हैं जगह पे हम जाएंगे टेरेस पे क्या शूट करते हैं बड़े ध्यान से हमारे पास गन भी नहीं है बोर्ड की हमें मिल गई अब हमारा एस्केप हो जाएगा फाइनली तो अब हम जाएंगे बोर्ड के पास so we will escape this stupid ugly granny's house आपने देखा है ना इतनी मुश्किल से मैं आप लोगों के लिए ये कंटेंट करता हूँ so like and subscribe this video so bye bye granny grandpa what is this फीवर पूरा क्यों दिखा रहे हैं गंदे घूर रहे हैं हमें the end so guys I do this all for you I help you for so guys like and subscribe the video and share with everyone and comments comment down below what should I do next मैं अगली बारी क्या करूँ कौन सी गेम खेलूँ व्लॉग बनाऊँ या गेम खेलूँ आप लोग कमेंट्स में बताना और गेम भी बताना मुझे कौन सी खेलूँ ठीक है और डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल आई रिक्वेस्ट यू प्लीज़ लाइक माय चैनल so see you on the next video bye bye